नाउ स्टूडेंट्स, मैं गुरु चौहान एक बार फिर आप सबका स्वागत करता हूं अपनी वीडियो एप्लीकेशन ऑफ रूट। स्टूडेंट्स, जैसे कि हम अपनी लास्ट वीडियो में हम लोगों ने सीखा था, कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है जिसका फॉर्मेट है ax स्क्वायर प्लस bx प्लस c इक्वल टू 0। हमने इसमें नेचर ऑफ रूट के बारे में पढ़ा। हम a b c की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं और हम लोग वैल्यू फाइंड करते हैं डिस्क्रीमेंट, दैट इज बी स्क्वायर माइनस 4ac, जिससे हमने कहा था सोल्व होकर के तीन तरह से इसके नेचर हमारे पास बन सकता है। जब भी कोई वैल्यू सोल्व की जाती है तो स्टूडेंट्स तीन तरह से उसके आंसर पॉसिबल है। मे बी इसको सोल्व करके कोई पॉजिटिव आंसर आ जाए, कोई पॉजिटिव वैल्यू आ जाए, इट इज ग्रेटर देन 0। हो सकता है सोल्व होकर के वैल्यू 0 आ जाए इक्वल टू 0, और हो सकता है सोल्व होकर कोई नेगेटिव वैल्यू आ जाए लेस देन 0। स्टूडेंट्स, जब इसको सोल्व करके हमने ये बात की थी वैल्यू ग्रेटर देन 0 यानी कि कोई पॉजिटिव वैल्यू होगी तो रूट होंगे रियल एंड अनइक्वल। हमने कहा जब 0 होंगे तो होंगे रियल एंड इक्वल, और जब लेस देन 0 होगा तो आप लोग लिख सकते हैं इमेजिनरी या फिर नॉट रियल। आप कुछ भी लिख सकते हैं, इमेजिनरी कह सकते हैं और नॉट रियल भी कहा जा सकता है, बोथ आर इन दिस केस। तो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक यही है। हम लोग बात करने वाले हैं, हमें इसमें प्रॉब्लम दी जाएंगी इस तरह से, वो ए बी सी में से कोई भी एक अननोन वैल्यू देगा और कहेगा फाइंड द वैल्यू ऑफ के इफ इक्वेशन हैज रियल रूट, रियल इक्वल या रियल अनइक्वल। इमेजिनरी हम लोगों को कॉन्सेप्ट नहीं दिया जाएगा, इस पे हम लोग अपनी क्वाड्रेटिक क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करते। एंड प्लीज कॉपी। नाउ स्टूडेंट्स, क्वेश्चन टाइम। क्वेश्चन ये है हमारे सामने, फर्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात कर रहे हैं। इफ दिस इक्वेशन हैज रियल एंड इक्वल रूट देन फाइंड वैल्यू ऑफ k। and repeat my question, if this equation has real and equal root then find value of k। then now students, first आपको अपने गिवन क्वेश्चन को कंपेयर करना है गिवन फॉर्मेट, यानी कि जो आपका फिक्स फॉर्मेट है उससे आप कंपेयर करेंगे। देन स्टूडेंट्स, वैल्यू ऑफ a इज इक्वल टू k, वैल्यू ऑफ b इक्वल टू माइनस 2 रूट 5, वैल्यू ऑफ c इक्वल टू 4। नाउ स्टूडेंट्स, जो हमने मेथड की बात की थी, मैथ्स में किसी भी क्वेश्चन का जो मेथड होता है वो सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी पर होता है, वो हमेशा आपको सबसे पहले लिख करके उसको साइड में रखना चाहिए, है ना। अब देखिए, हमें गिवन है इक्वेशन हैज रियल एंड इक्वल रूट। इक्वेशन है रियल एंड इक्वल रूट, देन गिवन जो तीन कंडीशन थी उसमें से कंडीशन यूज होगी बी स्क्वायर माइनस 4ac इक्वल टू 0। यदि हमसे कहा गया होता इक्वेशन हैज रियल एंड अनइक्वल रूट तो मैं यूज करता बी स्क्वायर माइनस 4ac ग्रेटर देन 0, बट नाउ यू हैव रीड रियल एंड इक्वल कंडीशन, दैट मीन्स इक्वेशन बी स्क्वायर माइनस 4ac इक्वल टू 0, डिस्क्रीमेंट 0 हो जाएगा। नाउ इंसर्ट द वैल्यू, हम लोग वैल्यू पुट करेंगे b की वैल्यू हमारे दिखाई दे रही है माइनस 2 रूट 5 होल स्क्वायर माइनस 4, वैल्यू ऑफ a इज k, वैल्यू ऑफ c इज 4 इक्वल टू 0। 2 का स्क्वायर हो जाएगा माइनस के 4 का हो जाएगा प्लस 4, प्लस 4 की मल्टीप्लाई 5 से करेंगे 20 इक्वल टू 4 4 जा 16 k इक्वल टू 0। स्टूडेंट्स, 20 उधर जाके माइनस किया जा सकता है। नाउ माइनस 16k इक्वल टू माइनस 20, k इक्वल टू माइनस माइनस पहले ही कैंसिल हो जाएगा 20 अपॉन 16, दैट मीन्स k इक्वल टू 5 अपॉन 4
is your answer. Then copy. Students, question number 2, you have to see 3k plus 1 x square plus 2k plus 1 x plus k. Question, and repeat my question. Find the value of k if this equation has real and equal root. Find the value of k if equation has real and equal root. Now, students, first of all, you compare with your general format ax square bx plus c equal to 0. Value of a equal to 3k plus 1. x square का कोफिशिएंट, x square का कोफिशिएंट. Value of b equal to twice k plus 1. Value of c equal to k. Now, according to question, equation has real and equal root. Equation has real and equal root, then find the value of k. If equation has real and equal root, then given condition is b square minus 4ac equal to 0. ये बात हम लोग मेथड पहले डिस्कस कर चुके हैं. इक्वेशन हैज रियल एंड इक्वल रूट, देन b स्क्वायर माइनस 4ac इक्वल टू 0. वैल्यू ऑफ b 2k प्लस 1 का स्क्वायर, इट इज 2 का स्क्वायर हो जाएगा 4k प्लस 1 का होल स्क्वायर माइनस 4 इंटू a. वैल्यू ऑफ a 3k प्लस 1. वैल्यू ऑफ c इट इज k इक्वल टू 0. स्टूडेंट्स, यू कैन फोकस. जो 4 वैल्यू है वो एज इट इज कॉमन आ रही है, तो यहां पर a प्लस 4 हम लोगों ने कॉमन ले लिया, तो a प्लस बी का होल स्क्वायर, एंड यू रिमेंबर a प्लस बी का होल स्क्वायर k स्क्वायर प्लस 1 प्लस 2k. 4 कॉमन जा चुका है, k की इन दोनों में मल्टीप्लाई कर देंगे. 3k स्क्वायर प्लस k इक्वल टू 0. 4 क्योंकि हमने कॉमन लिया है, वहां जाकर के 0 हो जाएगा. रिमेनिंग को आप लोग ओपन कर दीजिए. k स्क्वायर प्लस 1 प्लस 2k माइनस 3k स्क्वायर माइनस k. इन दोनों के साइन चेंज कर दिए गए क्योंकि बाहर माइनस है. फ्रेंड्स, k स्क्वायर माइनस 3k स्क्वायर, इट इज 2k स्क्वायर माइनस 2k स्क्वायर. 2k minus k, it is k. 1 as it is आएगा plus 1. For a simplification, you can multiply with negative sign in both sides. ये हो जाएगा 2k square minus k minus k 1 equal to 0. Now, students, you can see this is a quadratic equation in the term of k. अब यहां से आगे आपकी अपनी मर्जी है. आपके पास अब 2 मेथड आपको बताए जा चुके हैं. वन इज फैक्टराइजेशन एंड वन इज क्वाड्रिक फॉर्मूला. आपको जिसको जो पसंद है वो इसको यूज कर सकता है. मैं यूज करने वाला हूं यहां पर मिड टर्म स्प्लिट. 2k स्क्वायर माइनस 2 2 के फैक्टर के लिए सबको पता है 2k प्लस k माइनस इक्वल टू 0. 2 पेयर बनेंगे, इसमें कॉमन आएगा 2k k माइनस 1 1 k माइनस 1 इक्वल टू 0 k माइनस 1 इक्वल टू 0 2k प्लस 1 इक्वल टू 0. 1 वैल्यू ऑफ k इक्वल टू 1 एंड 1 वैल्यू ऑफ k इक्वल टू माइनस 1 अपॉन 2. Then students, copy. Now students, we start क्वेश्चन नंबर 3 वंस अगेन. देखो बच्चों, बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, तो आपको इस पे फोकस करना है और इसकी प्रैक्टिस करनी है. देखो स्टूडेंट्स, अभी जो एटमॉस्फेयर है वो सब बच्चे अपने घर पर हैं, ये सब चीजें लगी रहेंगी, कभी कोई प्रॉब्लम कभी कोई प्रॉब्लम, लेकिन आपकी स्टडी इफेक्ट नहीं होनी चाहिए. देन स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 3. देखो, अब तक आपको मेथड क्लियर हो गया होगा. फर्स्ट ऑफ ऑल वी कंपेयर विद फॉर्मेट. फॉर्मेट इज ax स्क्वायर प्लस
bx plus c equal to 0. Compare with this is value of a, value of b, value of c. Now value of a equal to k plus 1. Value of b equal to twice k plus 3. Value of c equal to k plus 8. स्टूडेंट्स इक्वेशन है, क्वेश्चन मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, बार बार रिपीट कर रहा हूं, ये क्वेश्चन है फाइंड द वैल्यू ऑफ के इफ इक्वेशन हैज रियल एंड इक्वल रूट. रियल एंड इक्वल रूट यानी कि हमें गिवन हुआ इक्वेशन हैज रियल एंड इक्वल रूट. So that means given condition b square minus 4ac equal to 0. b square minus 4ac equal to 0. abc की वैल्यू हम कंपेयरिंग करके पहले ही फाइंड कर चुके हैं. तो वैल्यू ऑफ b इनिशियल b स्क्वायर, हमें इसका स्क्वायर करना है. तो बच्चा 2 का स्क्वायर क्या लिखा जाएगा 4 k plus 3 का होल स्क्वायर minus 4 value of a k plus 1 value of c k plus a equal to 0. once again friends 4 कॉमन आ रहा है, कॉमन तभी लेना है जब वो कॉमन आ रहा है. k plus 3 का होल स्क्वायर once again k square plus 6k plus 9. That means a square plus b square plus 2ab minus 4 कॉमन जा चुका है, दोनों ब्रैकेट्स की मल्टीप्लाई कर देंगे. k स्क्वायर प्लस 8 प्लस 1 9k प्लस 8 इक्वल टू 0. 4 वहां जाकर के 0 कर दिया जाएगा. k स्क्वायर प्लस 6k प्लस 9 माइनस के स्क्वायर, क्योंकि बाहर माइनस है सारे साइन चेंज होंगे, माइनस 9k माइनस 8 इक्वल टू 0. के स्क्वायर कैंसिल विद के स्क्वायर. 6k माइनस 9k एवरीवन इज नो माइनस 3k. 9 माइनस 8 इट इज 1 माइनस 3k इक्वल टू माइनस 1. k equal to 1/3 is answer. माइनस माइनस क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स कैंसिल. तो स्टूडेंट्स ये इजी है, बट प्लीज फोकस ऑन योर कैलकुलेशन ऑल्सो. कॉपी. नाउ स्टूडेंट्स इट्स होमवर्क टाइम. आपके होमवर्क के लिए एक क्वेश्चन है जिसके 8 पार्ट हैं जो आपको सोल्व करने हैं. फाइंड वैल्यू ऑफ k इफ गिवन इक्वेशन हैज रियल एंड इक्वल रूट. जिस कॉन्सेप्ट्स की हमने अभी बात की है, हम उसी कॉन्सेप्ट पर आपको जो होमवर्क है वो आपको डिस्कस करना है. हर एक में आपको कंपेयरिंग करनी है a b c की वैल्यू, फिर कंडीशन यूज करनी है रियल एंड इक्वल रूट की. जो भी कंडीशन आपको बताई गई है वो आपको यूज करनी है एंड फाइंड द वैल्यू ऑफ k. उसके बाद आपको ये सारे आंसर मुझे व्हाट्सएप करने हैं. स्टूडेंट्स लास्ट वीडियो में जो होमवर्क असाइनमेंट दिया गया था उसमें जो मुझे आंसर बच्चों ने भेजे थे सबसे पहले, उसमें नाम है फर्स्ट सानिया सैफी, सेकंड अमोल सत्संगी, अनिकेत कंसल, सचिन मदान. बाकी और स्टूडेंट्स ने भेजे हैं, लेकिन बाकी स्टूडेंट्स वो थोड़ा सा डिले कर गए थे. प्लीज मैं चाहता हूं नेक्स्ट टाइम सारे स्टूडेंट्स वीडियो को देखें, इसको लाइक करें, शेयर करें और प्लीज आंसर मुझको व्हाट्सएप करने हैं होमवर्क असाइनमेंट. स्टूडेंट्स प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल क्यूब क्लासेस.